दोस्तों, आज जब मैं अपने ट्रैक्टर पर डेयरी फार्म की ओर जा रहा था तो मुझे एक गरीब किसान मिलता है जिसका ट्रैक्टर बहुत पुराना था और ट्रॉली को भी काफी मुश्किल से खींच पा रहा था। वो मुझे बोलता है कि अरे भाई, अगर तुम अपने ट्रैक्टर से टोचन लगाकर मेरे ट्रैक्टर को धान मंडी तक छोड़ देते हो तो आपकी बहुत कृपा होगी, क्योंकि मेरा ट्रैक्टर ट्राली को नहीं खींच पा रहा और मेरे पास इतने पैसे नहीं कि न्यू ट्रैक्टर ले सकूं। ये सुनकर मुझे उस गरीब किसान पर दया आ जाती है और मैं अपना ट्रैक्टर उसे दे देता हूँ जिसको मैंने कुछ दिन पहले रिपेयर करवाया था, और मैं उसका पुराना ट्रैक्टर लेकर अपने डेयरी फार्म पर आ जाता हूँ।